दिस इज माई लाइफ इन कैनेडा। हम इंडिया से कल ही आए थे और आज था दूसरा दिन और आज ही हमने देख लिया एक स्नो स्टॉर्म। ये था रात को, सुबह में उठा, सुबह देखा तो बहुत प्यारा नज़ारा था। मैंने ली अपनी कॉफ़ी की चुस्की और निकल पड़ा अपने दोस्त के घर पे नाश्ता करके। मेरा दोस्त फिंच में रहता है, सो मुझे एक लंबा ट्रांजिट करके जाना था और बाहर थी बहुत ठंड, लेकिन बहुत प्यारा नज़ारा लग रहा था। वैसे तो मैं कुछ महीनों तक यहाँ ही रह रहा था फिंच में मेरे दोस्त के साथ, लेकिन आफ्टर दैट मुझे मूव होना पड़ा बिकॉज ऑफ माई वर्क रीजन्स। तो मैं पहुँच गया घर पे और ये रहा हमारा गोलू मोलू आकाश। हम 7 साल से दोस्त हैं और अभी तक हमारी दोस्ती कायम है। मैंने खेल लिए थोड़े कार्ड्स और पता चला ये भाई ने मेटा क्लासेस लिए हैं। भाई ये बहुत अच्छी चीज़ है। देखो अभी जो वीडियो रिकॉर्ड हो रही है वो मेटा क्लासेस से ही रिकॉर्ड हो रही है। इस बंदे ने बनाई हमारे लिए थोड़ी सी मैगी और फिर मैं निकल गया दूसरे दोस्त के घर पे और ये देखो क्या दिख गया। फिर मैं पहुंचा वॉन तेजस्वी के घर, जो मेरा दूसरा दोस्त है, जिसके घर पे मैंने बनाया चिकन, खेला PS5 और किया बहुत आराम। एंड दैट वाज ऑल अबाउट माय डे। प्लीज़ फॉलो मी और मैं आपको मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ।